पवित्र रमझान महिन्याचे औचित्य साधून दरवर्षीप्रमाणे यंदाही अंबरनाथ मस्जिद ट्रस्ट मुस्लिम जमातर्फे इफ्तार पार्टीचे आयोजन अंबरनाथ पश्चिमेकडील हजरत गैबन शाहवली दर्गाच्या ईदगाह मैदान या ठिकाणी करण्यात आले होते या इफ्तार पार्टीला प्रमुख पाहुणे म्हणून अंबरनाथचे तहसीलदार अमित पुरी पोलीस निरीक्षक किशोर शिंदे कल्याणचे अब्दुल भाई बाबाजी पत्रकार कमर काझी यांच्यासह अनेक मान्यवरांनी उपस्थिती लावली होती आलेल्या प्रमुख पाहुण्यांचे स्वागत अंबरनाथ मस्जिद ट्रस्ट मुस्लिम जमातच्या वतीने करण्यात आले या इफ्तार पार्टीत मोठ्या संख्येने मुस्लिम बांधवांनी सहभाग घेत संध्याकाळी इफ्तारी करत आपला उपवास सोडला यावेळी अंबरनाथचे तहसीलदार अमित पुरी व पोलीस निरीक्षक किशोर शिंदे आदींनी पवित्र रमजान ईदच्या नागरिकांना शुभेच्छा दिल्या तहसीलदार अमित पुरी यांनी हजरत गैबन शाह बाबा दरगा येथे बाबांचे दर्शन घेतले या इफ्तार पार्टीला यशस्वी करण्यासाठी अंबरनाथ मस्जिद ट्रस्ट मुस्लिम जमातचे अध्यक्ष हाजी सलीम चौधरी आरिफ काझी जलाउद्दीन शेख युसुफ शेख डॉक्टर झुबेर शाह इम्रान शेख ॲडव्होकेट साबिर चौधरी चांद शेख ख्वाजा युनुस चौधरी नईम शेख सिकंदर पटेल बिस्मिल्ला शेख मकबूल खान अरबाज कुरेशी अनवर शेख आदींनी प्रयत्न केले या इफ्तार विफार अनेक मान्यवर पदाधिकारी मुस्लिम बानव संख्या में उपस्थित होते मुस्लिम जमात है तो ये सबसे बड़ी जमात है और हर साल प्रोग्राम जमात के माध्यम से किया जाता है और ये साला मतलब कई सालों से चलते आया है तो अब ये चुनके आने के बाद नई कमेटी चुनके आने के बाद डिसाइड किया कि जो चला है इसको और बड़े पैमाने में इसलिए बहुत आज शानदार पैमाने में बड़े पैमाने में हजारों की तादाद में लोग आज विस्तार पार्टी में आए तमाम लोगों का मेहमानों का मैं शुक्र अदा करता हूँ पत्रकारों का भी शुक्र अदा करता हूँ और जमात के माध्यम से और जो काम चल रहे हैं अभी देखो आने वाले ईद की भी मैं सब लोगों को बधाई देता हूँ सभी धर्म के लोगों को ईद की मुबारकबाद देता हूँ और इसी ग्राउंड पे ईदगाह मैदान पर सात आठ नौ तीन जमात नमाज की अदा की जाएगी और बड़ी रात में शबिना का प्रोग्राम दस कुराना हाफीज़ एक रात में मदीना मस्जिद -मदिन में खत्म शुरू होगा और खाने का शहरी का भी इंतज़ाम है मुस्लिम जमात अम्बरनाथ का उनतीस तारीख को गौर ग़रीबों का तकसीम जक़ात की रकम जो लोग चित्रे की रकम जमात को देती है भरोसा करके उसको तो सही तरीके से उसको तकसीम किया जाएगा मुस्लिम जमात अंबरनाथ ये पूरी कौम की जमात है आपकी अपनी जमात है जमात की पूरी टीम जोश से होश से काम कर रही है जमात के पूरे नुमाइंदे ने इस प्रोग्राम को सफल बनाने में इमरान सर है आरिफ काजी साहब है अपना खाजा हिमस है साबिर चौधरी है बसमिल्ला शाह साहब है नईम शेख है चांद शेख है मफूर खान है और इसके अंदर जलाल भाई है और जिसके अंदर जो भी जानवर है सिकंदर पटेल है सिकंदर जो भी यहाँ पर टीम ने पंद्रह ट्रस्टी जो काम करे मैं उनको भी शुगा करता हूँ चैनल के माध्यम से और पत्रकार आए और जो मेहमान आए सबका मैं जमात किया मुबारकबाद देता हूँ होने वाले ईद की बधाई देता हूँ एडवांस में रमजान ईद की मुबारकबाद देता हूँ अम्बरनाथ मधी ट्रस्ट मुस्लिम जमात अम्बरनाथ की तरफ से और आज का जो इफ्तार का प्रोग्राम है उसमें खास करके हमारे सदर हाजी सलीम चौधरी नईम शेख जनरल सेक्रेटरी इमरान शेख ख्वाजा इनुस चौधरी और हमारे साथ में जो लोग शाह बिस्मिल्ला साहब सिकंदर पटेल अलवर शेख और जितने जिनका मैं नाम भूल गया उनको भी उनको भी बात का क्रेडिट है कि उन्होंने बहुत सफल प्रोग्राम बनवाया और उसके बाद में आप लोग नमाज के लिए ईदगाह मैदान में आए और अपने घर से वजू करके आए सलाम या इत्तर पार्टी का आयोजन मुस्लिम जमात ट्रस्ट ने आयोजित है उपस्थित रहने की संधि में त्याबद्दल मी त्यांचे आभार व्यक्त करतो आणि या निमित्ताने अंबरनाथ तालुक्यातील सर्व मुस्लिम बांधवांना भगिनींना या रमजान उत्सवाचे आणि सणाच्या खूप खूप हार्दिक शुभेच्छा देतो हा सण आनंदामध्ये शांततापूर्ण वातावरणामध्ये घरोघरी साजरा हवा अशी मी अपेक्षा व्यक्त करतो आणि प्रशासनातर्फे तालुका प्रशासनातर्फे आपल्या सर्वांना खूप शुभेच्छा